ये है जी शुक्रान से पहले वाटरफॉल। पानी इतना ठंडा है कि इसके अंदर 2 मिनट भी पाँव नहीं रख सकते आप। ठीक है जी। ऑसम व्यू विद चाय। आय हाय आय हाय। वीडियो के पास मेरे चाहिए आदि आ रहे हैं वीडियो के पास थोड़ी साउंड में चले आओ